हेलो फ्रेंड्स, और आप लोग देख सकते हैं ये चुबू है, ये स्वीटी है और ये अपना टीटू। क्या कर रहे हो? क्या हो गया स्वीटी? चुबू। इन लोगों ने दाल चावल खाया आज। ये अपने पिंजरे पे बैठे हैं। चुबू, गुड नाइट बोल दो। गुड नाइट। सो जाओ। चुबू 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 चुबू।